सलीम, हम इस वक्त जा रहे हैं कश्ती के इलाके में जो दरिया सिंध का किनारा है, वहाँ पे पानी आ गया था घरों में। वहाँ से हमें सलीम खान साहब की कॉल आई कि यहाँ पे बहुत लोग परेशान हैं, टेंट्स की भी अच्छा ज़रूरत है और कुछ राशन की भी, जिसका सिलसिला जेडीसी फाउंडेशन ने शुरू कर दिया। बताने का मकसद ये इसके खिलाफ जो जेडीसी फाउंडेशन काम कर रहा है। हमारे साथ आईटीबी के चौधरी अतीक साहब मौजूद हैं, हमारे साथ शकील शाह साहब मौजूद हैं और हमारे साथ इमरान भाई मौजूद है और चौधरी अतीक साहब के छोटे छोटे दो बच्चे भी मौजूद हैं जो हमारे साथ इस फ्लड रिलीफ में काम कर रहे हैं। बताओगे बेटा, कश्ती में जा रहे हो, किधर जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो? ये देखिए छोटे छोटे बच्चों का जज्बा है और दिखाने और बताने का मकसद यही है कि जेडीसी फाउंडेशन इन रात में भी यहाँ पे जा रही है। अभी शुरू करेंगे इसके बाद